हम पढ़ेंगे ड्यूटरोनॉमी 18 चैप्टर, 19 चैप्टर, 20 चैप्टर, 21 चैप्टर। हम पढ़ेंगे इंग्लिश में किंग्स जेम्स वर्जन में से, हिंदी में पढ़ेंगे BSI बाइबल में से। रिब एखती नर बहु खो सियांतुरा रिदान अखम बहुष्कर खासे हिक बहु लराहसा सरब एखती नर बहन तरहा लर बहा अखासे हिकम बहु शरा खासे लर बिखती नर बहन तरहा लर बहा खा सियांतुरा। धन्यवाद करते हैं परमेश्वर पिता, हम आपका अनुग्रह मांगते हैं। पवित्र आत्मा आपके उजियाले से ये वचन हमारी समझ में आने दीजिए, ताकि हम आपके राज्य को बढ़ाने में हम और कामयाब हो सके और परमेश्वर आपके सेवा करने वालों के लिए उन्नति का कारण बने। परमेश्वर हमें ये वचनों का उजियाला ज्ञान और बढ़ा कर दीजिए, ताकि हमारे अंदर आपका भय बढ़ता जाए, हमारे अंदर शुद्धता, पवित्रता और आपके उजियाले से प्रेम रखना परमेश्वर हमसे बनता जाए। हम विनती करते हैं, हमें धोखा, झूठ और परमेश्वर पिता हर एक गड़बड़ी की बातों में से बचाइए, क्योंकि पिता परमेश्वर उसमें कोई सच्चाई नहीं है। उसके ऊपर हमारा मन लगने मत दीजिए, हमारा मन सच्चाई के ऊपर आने दीजिए, और झूठ पर्दाफाश होकर हमारे अंदर से कमज़ोर पड़कर अलग हो जाने दीजिए। नासरी यीशु मसीह के नाम में विनती करते हैं पिता, सुन और कबूल कर। आमेन आमेन आमेन। हम पढ़ेंगे चैप्टर 18, द लॉर्ड इज द प्रीस्ट्स एंड द लिवाइट्स इनहेरिटेंस, द अबोमिनेशंस ऑफ द नेशंस आर टू बी अवॉइडेड, क्राइस्ट द प्रॉफिट इज टू बी होल्ड। फर्स्ट वर्स है, द प्रीस्ट्स द लिवाइट्स एंड ऑल द ट्राइब ऑफ लेवी शाल हैव नो पार्ट नॉर इनहेरिटेंस विद इसराइल, दे शाल ईट द ऑफरिंग्स ऑफ द लॉर्ड मेड बाय फायर एंड हिज इनहेरिटेंस, देयरफॉर शाल दे हैव नो इनहेरिटेंस अमॉन्ग देयर ब्रेदरेन, द लॉर्ड इज देयर इनहेरिटेंस एज ही हैथ सेड अनटू देम, एंड दिस शाल बी द प्रीस्ट्स ड्यू फ्रॉम द पीपल, फ्रॉम देम दैट ऑफर अ सेक्रीफाइस, दे शाल गिव अनटू द प्रीस्ट द शोल्डर एंड द टू चीक्स एंड द मॉ, द फर्स्ट फ्रूट ऑल्सो ऑफ द कॉर्न ऑफ दाई वाइन एंड ऑफ दाइन ऑयल एंड द फर्स्ट ऑफ द फ्लीस ऑफ दाई शिप शाल्ट दाउ गिव हिम, फॉर द लॉर्ड दाई गॉड हैथ chosen him out of all thy tribes to stand to minister in the name of the Lord, him and his sons forever. And if a Levite come from any of thy gates out of all Israel, where he sojourned, and come with all the desire of his mind unto the place which the Lord shall choose, then he shall minister in the name of the Lord his God, as all his brethren the Levites do, which stand there before the Lord. They shall have like portions in to eat beside that which cometh of the sale of his patrimony. When thou art come into the land which the Lord thy God giveth thee, thou shalt not learn to do after the abominations of these nations. There shall not be found among you any one that maketh his son or his daughter to pass through the fire, or that useth divination, or an observer of times, or an enchanter, or a witch, or a charmer, or a consulter with familiar spirits, or a wizard, or a necromancer, for all that do these things are an abomination unto the Lord. And because of these abominations the Lord thy God doeth drive them out from before thee. Thou shalt be perfect with the Lord thy God, for these nations which thou shalt possess hearkened unto observers of times and unto diviners, but as for thee, the Lord thy God hath not suffered thee so to do. The Lord thy God will raise up unto thee a prophet from the midst of thee, of thy brethren, like unto me, unto him ye shall hearken, according to all that thou desirest of the Lord thy God in Horeb in the day of the assembly, saying, Let me not hear again the voice of the Lord my God, neither let me see this great fire any more, that I die not.
And the Lord said unto me, They have well spoken that which they have spoken. I will raise them up a prophet from among their brethren, like unto thee, and will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him. And it shall come to pass that whosoever will not hearken unto my words, which he shall speak in my name, I will require it of him. But the prophet which shall presume to speak word in my name, which I have not commanded him to speak, or that shall speak in the name of other gods, even that prophet shall die. And if thou say in thine heart, How shall we know the word which the Lord hath not spoken? When a prophet speaketh in the name of the Lord, if the thing follow not, nor come to pass, that is the thing which the Lord hath not spoken, but the prophet hath spoken it presumptuously, thou shalt not be afraid of him. Chapter 19. Of the cities of refuge, the landmark is not to be removed. Two witnesses required. Punishment of a false witness. First verse, When the Lord thy God hath cut off the nations, whose land the Lord thy God giveth thee, and thou succeedest them, and dwellest in their cities and in their houses, thou shalt separate three cities for three in the midst of thy land, which the Lord thy God giveth thee to possess it. Thou shalt prepare thee a way, and divide the coasts of thy land, which the Lord thy God giveth thee to inherit, into three parts, that every slayer may flee thither. And this is the case of the slayer which shall flee thither, that he may live. Whoso killeth his neighbor ignorantly, whom he hated not in time past. As when a man goeth into the wood with his neighbor to hew wood, and his hand fetcheth a stroke with the axe to cut down the tree, and the head slippeth from the heel, and lighteth upon his neighbor, that he die, he shall flee unto one of these cities and live. Lest the avenger of the blood pursue the slayer while his heart is hot and overtake him, because the way is long, and slay him, whereas he was not worthy of death, inasmuch as he hated him not in time past. Wherefore I command thee, saying, Thou shalt separate three cities for thee, and if the Lord thy God enlarge thy coast, as he hath sworn unto thy fathers, and give thee all the land which he promised to give unto thy fathers, if thou shalt keep all these commandments to do them, which I command thee this day, to love the Lord thy God, and to walk ever in his ways, then shalt thou add three cities more for thee, beside these three, that innocent blood be not shed in thy land, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance, and so blood be upon thee. But if any man hate his neighbor, and lie in wait for him, and rise up against him, and smite him mortally, that he die, and fleeth into one of these cities, then the elders of his city shall send and fetch him thence, and deliver him into the hand of the avenger of blood, that he may die. Thine eye shall not pity him, but thou shalt put away the guilt of innocent blood from Israel, that it may go well with thee. Thou shalt not remove thy neighbor's landmark, which they of old time have set in thine inheritance, which thou shalt inherit in the land that the Lord thy God giveth thee to possess it. One witness shall not rise up against a man for any iniquity or for any sin. In any sin that he sinneth at the mouth of two witnesses or at the mouth of three witnesses, shall the matter be established. If a false witness rise up against any man to testify against him that which is wrong, then both the men between whom the controversy is shall stand before the Lord, before the priests and the judges, which shall be in those days.
and the judges shall make a diligent inquisition and behold if the witness of be a false witness and hath testified falsely against his brother, then shall ye do unto him as he had thought to have done unto his brother, so shalt thou put the evil away from among you. And those which remain shall hear and fear, and shall henceforth commit no more any such evil among you. And thine eye shall not pity, but life shall go for life, eye for eye, tooth for tooth, hand for hand, foot for foot. Chapter 20. The priest's exhortation to encourage the people to battle. How to use the cities that accept or refuse the proclamation of peace. What cities must be devoted? When thou goest out to battle against thine enemies, and seest horses and chariots and a people more than thou, be not afraid of them, for the Lord thy God is with thee, which brought thee up out of the land of Egypt. And it shall be, when ye are come nigh unto the battle, that the priest shall approach and speak unto the people, and shall say unto them, Hear, O Israel, ye approach this day unto battle against your enemies. Let not your hearts faint, fear not, and do not tremble, neither be ye terrified because of them. For the Lord your God is he that goeth with you to fight for you against your enemies to save you. And the officers shall speak unto the people, saying, What man is there that hath built a new house and hath not dedicated it? Let him go and return to his house, lest he die in the battle and another man dedicate it. And what man is he that hath planted a vineyard and had not yet eaten of it? Let him also go and return unto his house, lest he die in the battle and another man eat of it. And what man is there that hath betrothed a wife and hath not taken her? Let him go and return unto his house, lest he die in the battle and another man take her. And the officers shall speak further unto the people, and they shall say, What man is there that is fearful, faint-hearted? Let him go and return unto his house, lest his brethren heart faint as well as his heart. And it shall be, when the officers have made an end of speaking unto the people, that they shall make captains of the armies to lead the people. When thou comest nigh unto a city to fight against it, then proclaim peace unto it. And it shall be, if it make thee answer of peace and open unto thee, then it shall be that all the people that is found therein shall be tributaries unto thee, and they shall serve thee. And if it will make no peace with thee, but will make war against thee, then thou shalt besiege it. And when the Lord thy God hath delivered it unto thine hands, thou shalt smite every male thereof with the edge of the sword. But the women and the little ones and the cattle and all that is in the city, even all the spoil thereof, shalt thou take unto thyself, and thou shalt eat the spoil of thine enemies which the Lord thy God hath given thee. Thus shalt thou do unto all the cities which are very far off from thee, which are not of the cities of these nations, but of the cities of this people, which the Lord thy God doeth give thee for an inheritance. Thou shalt save alive nothing that breatheth, but thou shalt utterly destroy them, namely the Hittites and the Amorites, the Canaanites and the Perizzites, the Hivites and Jebusites, as the Lord thy God hath commanded thee, that they teach you not to do after all their abominations which they have done unto their gods, so should ye sin against the Lord your God. When thou shalt besiege a city a long time, in making war against it to take it, thou shalt not destroy the trees thereof by forcing an axe against them, for thou mayest eat of them. And thou shalt not cut them down, for the tree of the field is man's life, to employ them in the siege.
only the trees which thou knowest, that they be not trees, for me yet thou shalt destroy and cut them down, and thou shalt build bulwarks against the city that maketh war with thee until it be subdued. Chapter 21. The expiation of uncertain murder. The firstborn is not to be disinherited upon private affection. A stubborn son to be stoned to death. First verse. If one be found slain in the land which the Lord thy God giveth thee to possess it, lying in the field, and it be not known who hath slain him, then thy elders and thy judges shall come forth, and they shall measure unto the cities which are round about him that is slain. And it shall be that the city which is next unto the slain man, even the elders of that city, shall take an heifer which hath not been roughed with, and which hath not drawn in the yoke. And the elders of that city shall bring down the heifer unto a rough valley which is neither eared nor sown, and shall strike off the heifer's neck therein in the valley. And the priests, the sons of Levi, shall come near, for them the Lord thy God had chosen to minister unto him, and to bless in the name of the Lord, and by their word shall every controversy and every stroke be tried. And all the elders of that city that are next unto the slain man shall wash their hands over the heifer that is beheaded in the valley. And they shall answer and say, our hands have not shed this blood, neither have our eyes seen it. Be merciful, O Lord, unto thy people Israel, whom thou hast redeemed, and lay not innocent blood unto thy people of Israel's charge, and the blood shall be forgiven them. So shalt thou put away the guilt of innocent blood from among you. When thou shalt do that which is right in the sight of the Lord, when thou goest forth to war against thine enemies, and the Lord thy God hath delivered them into thine hands, and thou hast taken them captive, and seest among the captives a beautiful woman, and hast a desire unto her, that thou wouldest have her to thy wife, then thou shalt bring her home to thine house, and she shall shave her head and pare her nails, and she shall put the raiment of her captivity from off her, and shall remain in thine house, and bewail her father and her mother a full month. And after that thou shalt go in unto her, and be her husband, and she shall be thy wife. And it shall be, if thou have no delight in her, then thou shalt let her go whither she will, but thou shalt not sell her at all for money. Thou shalt not make merchandise of her, because thou hast humbled her. If a man have two wives, one beloved and another hated, and they have borne him children, both the beloved and the hated, and if the firstborn son be hers that was hated, then it shall be, when he maketh his sons to inherit that which he hath, that he may not make the son of the beloved firstborn before the son of the hated, which is indeed the firstborn. But he shall acknowledge the son of the hated for the firstborn, by giving him a double portion of all that he hath, for he is the beginning of his strength. The right of the firstborn is his. If a man have a stubborn and rebellious son, which will not obey the voice of his father or the voice of his mother, and that when they have chastened him will not hearken unto them, then shall his father and his mother lay hold on him, and bring him out unto the elders of his city, and unto the gate of his place, and they shall say unto the elders of his city, this our son is stubborn and rebellious, he will not obey our voice, he is a glutton and a drunkard, and all the men of his city shall stone him with stones, that he die. So shalt thou put evil away from among you, and all Israel shall hear and fear.
And if a man have committed a sin worthy of death, and he be to be put to death, and thou hang him on a tree, his body shall not remain all night upon the tree, but thou shalt in any wise bury him that day. For he that is hanged is accursed of God, that thy land be not defiled, which the Lord thy God giveth thee for an inheritance. Hum padhenge व्यवस्था विवरण 18 अध्याय 19 अध्याय 20 अध्याय 21 अध्याय डीएसआई बाइबल में से पढ़ेंगे. थैंक यू जीसस. रिपांति खंबर हो सियालर बहा खसी खिलर बहा खसी आंदुआ. लेवियों और याजकों का भाग. लेवीय याजकों का वर्ण सारे लेवीय गोत्रियों का इसराइलियों के संग कोई भाग या अंश न हो. उनका भोजन हव्य और यहोवा का दिया हुआ भाग हो. उनका अपने भाइयों के बीच कोई भाग न हो, क्योंकि अपने वचन के अनुसार यहोवा उनका निज भाग ठहरा है. और चाहे गाय बैल चाहे भेड़ बकरी का मेल बलि हो, उसने उसके करने वाले लोगों की ओर से याजकों का हक यह हो कि वे उसका कंधा और दोनों गाल और पेट याजक को दे, तो उसको अपनी पहली उपज का अन्न, नया दाख मधु और टट का तेल और अपनी भेड़ों का वह ऊन देना जो पहली बार कतरा गया हो, क्योंकि तेरे परमेश्वर यहोवा ने तेरे सब गोत्रियों में से उसी को चुन लिया है कि वह और उसके वंश सदा उसके नाम से सेवा टहल करने को उपस्थित हुआ करे. फिर यदि कोई लेवीय इसराइल के बस्तियों में से किसी से, जहां वह परदेशी के समान रहता हो, अपने मन की बड़ी अभिलाषा से उस स्थान पर जाए जिसे यहोवा चुन लेगा, तो अपने सब लेवीय भाइयों के समान जो वहां अपने परमेश्वर यहोवा के सामने उपस्थित होंगे, वह भी उसके नाम से सेवा टहल करे और अपने पूर्वजों के भाग के मोल को छोड़ उसको भोजन का भाग भी उनके समान मिला करे. मूर्ति पूजक विधियों से सावधान. जब तू उस देश में पहुंचे जो तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे देता है, 9 वचन से आगे हम पढ़ रहे हैं, तब वहां की जातियों के अनुसार घिनौना काम करना न सीखना. तुझ में कोई ऐसा न हो जो अपने बेटे या बेटी को आग में होम करके चढ़ाने वाला, या भावी कहने वाला, या शुभ अशुभ मुहूर्तों का मानने वाला, या टोन हो, या तांत्रिक, या बाजीगर, या ओझों से पूछने वाला, या भूत साधने वाला, या भूतों का जगाने वाला हो. क्योंकि जितने ऐसे ऐसे काम करते हैं वे सब यहोवा के सम्मुख घृणित है, और इन्हें घृणित कामों के कारण तेरा परमेश्वर यहोवा उनको तेरे सामने से निकालने पर है. तू अपने परमेश्वर यहोवा के सम्मुख सिद्ध बना रहना, एक भविष्यद्वक्ता भेजने की प्रतिज्ञा. 14 वचन से आगे, वे जातियाँ जिनका अधिकारी तू होने पर है, शुभ अशुभ मुहूर्तों के मानने वालों और भावी कहने वालों की सुना करती है, परंतु तुझको तेरे परमेश्वर यहोवा ने ऐसा करने नहीं दिया. तेरा परमेश्वर यहोवा तेरे मध्य से अर्थात तेरे भाइयों में से मेरे समान एक नबी को उत्पन्न करेगा, तू उसी की सुनना. यह तेरी उस विनती के अनुसार होगा जो तूने होरे पहाड़ के पास सभा के दिन अपने परमेश्वर यहोवा से की थी. मुझे न तो अपने परमेश्वर यहोवा का शब्द फिर सुनना और न वह बड़ी आग फिर देखनी पड़े, कहीं ऐसा न हो कि मर जाऊं. तब यहोवा ने मुझसे कहा, वे जो कुछ कहते हैं ठीक कहते हैं, इसलिए मैं उनके लिए उनके भाइयों के बीच में से तेरे समान एक नबी को उत्पन्न करूंगा, तू उसी की सुनना. वह तेरी उस विनती के अनुसार होगा जो तूने होरे पहाड़ के पास सभा के दिन अपने परमेश्वर यहोवा से की थी. मुझे न तो अपने परमेश्वर यहोवा का शब्द फिर सुनना और न वह बड़ी आग फिर देखनी पड़े, कहीं ऐसा न हो कि मर जाऊं. तब यहोवा ने मुझसे कहा, वे जो कुछ कहते हैं ठीक कहते हैं, इसलिए मैं उनके लिए उनके भाइयों के बीच में से तेरे समान एक नबी को उत्पन्न करूंगा और अपना वचन उसके मुंह में डालूंगा, और जिस जिस बात की मैं उसे आज्ञा दूंगा
वही वह उनको कहे सुनाएगा, और जो मनुष्य मेरे वह वचन जो वह मेरे नाम से कहेगा ग्रहण न करेगा, मैं उसका हिसाब उससे लूँगा। परंतु जो नबी अभिमान करके मेरे नाम से कोई ऐसा वचन कहे जिसकी आज्ञा मैंने उसे न दी हो, या पराए देवताओं के नाम से कुछ कहे, वह नबी मार डाले जाए। और यदि तू अपने मन में कहे, जो वचन यहोवा ने नहीं कहा उसको हम किस रीति से पहचाने, तो पहचान यह है कि जब कोई नबी यहोवा के नाम से कुछ कहे, तब यदि वह वचन न घटे और पूरा न हो जाए, तो वह वचन यहोवा का कहा हुआ नहीं, परंतु उस नबी ने वह बात अभिमान करके कही है, तो उससे भय न खाना। खूनी के लिए शरण नगर। 19 अध्याय पहले वचन से, जब तेरा परमेश्वर यहोवा उन जातियों को नष्ट करे जिनका देश वह तुझे देता है, और तू तो उनके देश का अधिकारी हो कि उनके नगरों और घरों में रहने लगे, तब अपने देश के बीच जिसका अधिकारी तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे कर देता है, 3 नगर अपने लिए अलग कर देना, और तू अपने लिए मार्ग भी तैयार करना, और अपने देश के जो तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे सौंप देता है, 3 भाग करना, ताकि हर एक खूनी वही भाग जाए, और जो खूनी वहाँ भाग कर अपने प्राण को बचाए वह इस प्रकार का हो, अर्थात वह किसी से बिना पहले बैर रखे या उसको बिना जाने बूझे मार डाला हो, जैसे कोई किसी के संग लकड़ी काटने को जंगल में जाए और वृक्ष काटने की को कुल्हाड़ी हाथ से उठाए और कुल्हाड़ी बेंट से निकलकर उस भाई को ऐसी लगे कि वह मर जाए, तो वह उन नगरों में से किसी में भागकर जीवित रहे। ऐसा न हो कि मार्ग की लंबाई के कारण खून का पलटा लेने वाला अपने क्रोध के ज्वलन में उसका पीछा करके उसको जा पकड़े और मार डाले, यद्यपि वह प्राण दंड के योग्य नहीं, क्योंकि उससे पैर नहीं रखता था। इसलिए मैं तुझे यह आज्ञा देता हूँ कि अपने लिए 3 नगर अलग कर रखना। यदि तेरा परमेश्वर यहोवा उस शपथ के अनुसार जो उसने तेरे पूर्वजों से खाई थी, तेरी सीमा को बढ़ाकर वह सारा देश तुझे दे जिसके देने का वचन उसने तेरे पूर्वजों को दिया था, यदि तू इन सब आज्ञाओं के मानने में जिन्हें मैं आज तुझको सुनाता हूँ चौकसी करे, और अपने परमेश्वर यहोवा से प्रेम रखे और सदा उसके मार्गों पर चलता रहे, तो इन 3 नगरों से अधिक और भी 3 नगर अलग कर देना, इसलिए कि तेरे उस देश में जो तेरा परमेश्वर यहोवा तेरा निज भाग करके देता है, किसी निर्दोष का खून न बहाया जाए और उसका दोष तुझ पर न लगे। परंतु यदि कोई किसी से बैर रखकर उसकी घात में लगे और उस पर लपक कर उसे ऐसा मारे कि वह मर जाए, और फिर उन नगरों में से किसी में भाग जाए, तो उसके नगर के पुरनिये किसी को भेज कर उसको वहाँ से मंगा कर खून के पलटा लेने वाले के हाथ में सौंप दे कि वह मार डाला जाए, उस पर तरस न खाना, परंतु निर्दोष के खून का दोष इसराइल से दूर करना, जिससे तुम्हारा भला हो। प्राचीन सीमाएं 14 वचन से आगे, जो देश तेरा परमेश्वर यहोवा तुझको देता है उसका जो भाग तुझे मिलेगा उसमें किसी की सीमा जिसे प्राचीन लोगों ने ठहराया हो न हटाना। गवाहों से संबंधित नियम 15 वचन से आगे, किसी मनुष्य के विरुद्ध किसी प्रकार के अधर्म या पाप के विषय में, चाहे उसका पाप कैसा भी क्यों न हो, एक ही जन की साक्षी न सुनना, परंतु 2 या 3 साक्षियों के कहने से बात पक्की ठहरे। यदि कोई झूठी साक्षी देने वाला किसी के विरुद्ध यहोवा से फिर जाने की साक्षी देने को खड़ा हो, तो वे दोनों मनुष्य जिनके बीच ऐसा मुकदमा उठा हो, यहोवा के सम्मुख अर्थात उन दिनों के याजकों और न्यायियों के सामने खड़े किए जाए, तब न्याय भली भांति पूछताछ करे, और यदि इस निर्णय पर पहुँचे कि वह झूठा साक्षी है और अपने भाई के विरुद्ध झूठी साक्षी दी है, तो अपने भाई की
जैसी भी हानि करवाने की युक्ति उसने की हो वैसी ही तुम भी उसकी करना। इसी रीति से अपने बीच में से ऐसी बुराई को दूर करना, तब दूसरे लोग सुनकर डरेंगे और आगे को तेरे बीच फिर ऐसा बुरा काम नहीं करेंगे। और तू बिल्कुल तरस न खाना, प्राण के बदले प्राण का, आंख के बदले आंख का, दांत के बदले दांत का, हाथ के बदले हाथ का, पाँव के बदले पाँव का दंड देना। युद्ध पर जाने के नियम। 20 अध्याय पहले वचन से जब तू अपने शत्रुओं से युद्ध करने को जाए और घोड़े रथ और अपने से अधिक सेना को देखे, तब उनसे न डरना। तेरा परमेश्वर यहोवा जो तुझको मिस्र देश से निकाल ले आया है वह तेरे संग है। और जब तुम युद्ध करने को शत्रुओं के निकट जाओ, तब याजक सेना के पास आकर कहे, हे इसराइलियों सुनो, आज तुम अपने शत्रुओं से युद्ध करने को निकट आए हो, तुम्हारा मन कच्चा न हो, तुम मत डरो और न थरथराओ और न उनके सामने भय खाओ, क्योंकि तुम्हारा परमेश्वर यहोवा तुम्हारे शत्रुओं से युद्ध करने और तुम्हें बचाने के लिए तुम्हारे संग संग चलता है। फिर सरदार सिपाहियों से यह कहे, तुम में से कौन है जिसने नया घर बनाया हो और उसका समर्पण न किया हो, तो वह अपने घर को लौट जाए, कहीं ऐसा न हो कि वह युद्ध में मर जाए और दूसरा मनुष्य उसका समर्पण करे। और कौन है जिसने दाख की बारी लगाई हो परंतु उसके फल न खाए हो, वह भी अपने घर को लौट जाए, ऐसा न हो कि वह संग्राम में मारा जाए और दूसरा मनुष्य उसके फल खाए। फिर कौन है जिसने किसी स्त्री से विवाह की बात लगाई हो परंतु उसको विवाह करके न लाया हो, वह भी अपने घर को लौट जाए, ऐसा न हो कि वह युद्ध में मारा जाए और दूसरा मनुष्य उससे विवाह कर ले। इसके अलावा सरदार सिपाहियों से यह भी कहे, कौन कौन मनुष्य है जो डरपोक और कच्चे मन का है, वह भी अपने घर को लौट जाए, ऐसा न हो कि उसकी देखा देखी उसके भाइयों का भी हियाव टूट जाए। और जब प्रधान सिपाहियों से यह कह चुके, तब उन पर प्रधानता करने के लिए सेनापतियों को नियुक्त करे। जब तू किसी नगर से युद्ध करने को उसके निकट जाए, तब पहले उससे संधि करने का समाचार दे, और यदि वह संधि करना स्वीकार करे और तेरे लिए अपने फाटक खोल दे, तब जितने उसमें हो वे सब तेरे अधीन होकर तेरे लिए बेगार करने वाले ठहरे। परंतु यदि वे तुझसे संधि न करे परंतु तुझसे लड़ना चाहे, तो तू उस नगर को घेर लेना, और जब तेरा परमेश्वर यहोवा उसे तेरे हाथ में सौंप दे, तब उसमें के सब पुरुषों को तलवार से मार डालना। परंतु स्त्रियां और बाल बच्चे और पशु आदि जितने लूट उस नगर में हो उसे अपने लिए रख लेना, और तेरे शत्रुओं की लूट जो तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे दे उसे काम में लाना। इस प्रकार उन नगरों से करना जो तुझसे बहुत दूर है और जो यहाँ के जातियों के नगर नहीं हैं, परंतु जो नगर इन लोगों के हैं जिनका अधिकारी तेरा परमेश्वर यहोवा तुझको ठहराने पर है, उनमें से किसी प्राणी को जीवित न रख छोड़ना, परंतु उनका अवश्य सत्यानाश करना, अर्थात हित्तियों, एमोरियों, कनानियों, परिजियों, हिप्पियों और यबूसियों को, जैसे कि तेरे परमेश्वर यहोवा ने तुझे आज्ञा दी है। ऐसा न हो कि जितने घिनौने काम वे अपने देवताओं की सेवा में करते आए हैं वैसा ही करना तुम्हें भी सिखाए, और तुम अपने परमेश्वर यहोवा के विरुद्ध पाप करने लगो। जब तू युद्ध करते हुए किसी नगर को जीतने के लिए उसे बहुत दिनों तक घेरे रहे, तब उसके वृक्षों पर कुल्हाड़ी चलाकर उन्हें नष्ट न करना, क्योंकि उनके फल तेरे खाने के काम आएंगे, इसलिए उन्हें न काटना। क्या मैदान के वृक्ष भी मनुष्य है कि तू उनको भी घेर रखे? परंतु जिन वृक्षों के विषय में तू यह जान ले कि इनके फल खाने के नहीं है, तो उनको काटकर नष्ट करना और उस नगर के विरुद्ध उस समय तक घेराबंदी किए रहना जब तक वह तेरे वश में न आ जाए।
हत्या का अनसुलझा मामला 21 अध्याय पहले वचन से, यदि उस देश के मैदान में जो तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे देता है किसी मारे हुए का शव पड़ा हुआ मिले और उसको किसने मार डाला है यह पता न चले, तो तेरे पुरनिय और न्यायी निकलकर उस शव से चारों ओर के एक एक नगर की दूरी को नापे, तब जो नगर उस शव के सबसे निकट ठहरे उसके पुरनिये एक ऐसी कलोर ले रखे जिससे कुछ काम न लिया गया हो और जिस पर जुआ कभी न रखा गया हो, तब उस नगर के पुरनिये उस कलोर को एक बारह मासी नदी की ऐसी तराई में जो न जोती और न बोई गई हो ले जाए और उसी तराई में उस कलोर का गला तोड़ दे, और लेवी याजक भी निकट आए क्योंकि तेरे परमेश्वर यहोवा ने उनको चुन लिया है कि उसकी सेवा टहल करे और उसके नाम से आशीर्वाद दिया करे, और उनके कहने के अनुसार हरेक झगड़े और मारपीट के मुकदमे का निर्णय हो। फिर जो नगर उस शव के सबसे निकट ठहरे उसके सब पुरनिये उस कलोर के ऊपर जिसका गला तराई में तोड़ा गया हो अपने अपने हाथ धोकर, यह खून हमने नहीं किया और न यह हमारी आंखों के सामने हुआ काम है, इसलिए हे यहोवा अपनी छुड़ाई हुई इसराइल प्रजा का पाप ढांप कर निर्दोष के खून का पाप अपने इसराइल प्रजा के सिर पर से उतार, तब उस खून के दोष से उनको क्षमा कर दिया जाएगा। यो वह काम करके जो यहोवा की दृष्टि में ठीक है तो निर्दोष के खून का दोष अपने मध्य में से दूर करना। युद्ध बंदिनी 10 वचन से आगे, जब तू अपने शत्रुओं से युद्ध करने जाए और तेरा परमेश्वर यहोवा उन्हें तेरे हाथ में कर दे और तू उन्हें बंदी बना ले, तब यदि तू बंदियों में किसी सुंदर स्त्री को देखकर उस पर मोहित हो जाए और उससे विवाह कर लेना चाहे, तो उसे अपने घर के भीतर ले आना और वह अपना सिर मुंडाए, नाखून कटाए और अपने बंधन के वस्त्र उतार के तेरे घर में महीने भर रहकर अपने माता पिता के लिए विलाप करती रहे, उसके बाद उसके पास जाना और तू उसका पति और वह तेरी पत्नी बने। फिर यदि वह तुझको अच्छी न लगे तो जहाँ वह जाना चाहे वहाँ उसे जाने देना, उसको रुपया लेकर कहीं न बेचना, और तेरा उससे शारीरिक संबंध था इस कारण उससे दासी का सा व्यवहार न करना। पहलौठे का अधिकार 15 वचन से आगे, यदि किसी पुरुष की दो पत्नियां हो और उसे एक प्रिय और दूसरी अप्रिय हो और प्रिय और अप्रिय दोनों स्त्रियां बेटे जने, परंतु जेठा अप्रिय का हो, तो जब वह अपने पुत्रों में अपनी संपत्ति का बंटवारा करे, तब यदि अप्रिय का बेटा जो सचमुच जेठा है यदि जीवित हो तो वह प्रिय के बेटे को जेठास न दे सकेगा। वह यह जानकर कि अप्रिय का बेटा मेरे पुरुष का पहला फल है और जेठे का अधिकार उसी का है, उसी को अपनी सारी संपत्ति में से दो भाग देकर जेठांसी माने। हठीला पुत्र 18 वचन से आगे, यदि किसी के हठीला और दंगायत बेटा हो जो अपने माता पिता की बात न माने किंतु ताड़ना देने पर भी उनकी न सुने, तो उसके माता पिता उसे पकड़कर अपने नगर से बाहर फाटक के निकट नगर के पुरनियों के पास ले जाए और वे नगर के पुरनियों से कहे, हमारा यह बेटा हठीला और दंगायत है, यह हमारा नहीं सुनता, यह उड़ाऊ और पियक्कड़ है, तब उस नगर के सब पुरुष उसे पथराव करके मार डाले। यो तू अपने मध्य में से ऐसी बुराई को दूर करना, तब सारे इसराइली सुनकर भय खाएंगे। अन्य नियम 22 वचन से आगे, फिर यदि किसी से प्राण दंड के योग्य कोई पाप हुआ हो जिससे वह मार डाला जाए और तू उसके शव को वृक्ष पर लटका दे, तो वह शव रात को वृक्ष पर टंगा न रहे, अवश्य उसी दिन उसे मिट्टी देना, क्योंकि जो लटकाया गया हो वह परमेश्वर की ओर से शापित ठहरता है। इसलिए जो देश तेरा परमेश्वर यहोवा तेरा भाग करके देता है उसकी भूमि को अशुद्ध न करना। धन्यवाद पवित्र आत्मा इन सारे वचनों में पिता,
हमें फिट एंड फिक्स कीजिए, ईश्वरीय रचना डिवाइन ऑर्डरलीनेस में लेकर आइए। नासर यीशु मसीह के नाम में विनती करते हैं, सुन और कबूल कर पिता, अमीन अमीन अमीन। 2 ईयर्स बाइबल रीडिंग प्लान, 2 साल का बाइबल रीडिंग प्लान। रोमन्स 1:24-32, साम्स 89। रोमियो की पत्री 1:24-32 वचन तक और भजन संहिता 79। हम पढ़ना है अकेले में बैठकर, पर्सनल टाइम, व्यक्तिगत समय में। ये इसीलिए व्यक्तिगत समय में पढ़ना है ताकि परमेश्वर का वचन जब हमारे साथ बातें करेगा तो हम उसे ग्रहण कर पाएंगे। हमारे अंदर जो सुधार लाना चाहेगा वो हम उसे ग्रहण कर पाएंगे, स्वीकार कर पाएंगे, एग्री हो पाएंगे, उसके साथ सहमत हो पाएंगे। ज़रूरी नहीं है सभी ने ऐसे अकेले में व्यक्तिगत समय में इसे पढ़ना है। आप अपनी तरह से, परमेश्वर का आत्मा जैसे अगुवाई करेगा वैसे आप पढ़ सकते हैं। निश्चित यही करना है कि परमेश्वर के आत्मा ने हमको सिखाना है और पवित्र आत्मा ही का हम लाभ उठाना है ये बाइबल रीडिंग में। प्रभु यीशु मसीह हम सबके साथ बना रहे, आमीन आमीन आमीन। पवित्र आत्मा हमें फिट एंड फिक्स कीजिए, ईश्वरीय रचना डिवाइन ऑर्डरलीनेस में लेकर आइए। नासर यीशु मसीह के नाम में विनती करते हैं पिता, सुन और कबूल कर, आमीन आमीन आमीन।